साथियों, आप जो ये देख रहे हैं लेवल, जिस पुल से ऊपर पानी आ रहा है, इससे लगभग 25 से 30 फुट नीचे पानी रहता है। मंजून नॉर्मल टाइम पे रहता है। अभी मैं आपको एक फ़ोटो पहले भी दिखाऊंगा जिसमें ये जगह कितनी शांत है आपको पता चलेगा, और बारिश के बाद कितना ऊपर आ चुका है पानी। मेरी एक फ़ोटो भी देखिए, बिल्कुल लास्ट में एक बार फ़ोटो डाल दूँगा, आप ध्यान से देखना किस लेवल पे आ रहा है। ये जो जगह पानी ऊपर आ रहा है, इस जगह पे फ़ोटो खींची हुई थी। और चलिए मैं फ़ोटो लगाऊंगा लास्ट में, बिल्कुल आप देखिएगा किस लेवल पे आ रहा है। ये देखिए कितनी ज़्यादा रफ्तार है पानी की। अब ये जो आपको ग्रेस दिखेगी जहाँ झंडे लगे हैं, इसमें एक तो पुराने फोटोज थे, और वहाँ पे देखिए कितना शांत है पहले माहौल। ये देखिए, ये दूसरी फ़ोटो